हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र सिंह। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में बताना चाह रहा हूँ, अगर आपका जो कीबोर्ड है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, अगर आप उसमें टाइप कुछ करते हैं और आपकी डिस्प्ले पे शो कुछ और होता है तो उसको कैसे ठीक करें जी। ठीक है दोस्तों, फॉर एग्जाम्पल दोस्तों, मैं देखिए अभी मैं अपने जो कंप्यूटर है दोस्तों, इसके अंदर एस टाइप करता हूँ। तो देखिए दोस्तों, एक मिनट रुको दोस्तों, देखिए दोस्तों, मैं एक्स टाइप करता हूँ तो उसके अंदर देखिए दोस्तों, एस और एस दोनों टाइप हो रहे हैं। और मैं एस टाइप करता हूँ तो एस और एक्स टाइप होता है। उसी प्रकार मैं पी टाइप करता हूँ तो और कुछ टाइप हो रहा है। यू टाइप करता हूँ, जे यू, बहुत सारे वर्ड ऑटोमेटिक टाइप हो रहे हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बताना चाह रहा हूँ इस प्रकार की समस्या को हम कैसे सही करें और अपने कीबोर्ड को कैसे ठीक करें, वो भी घर पे बड़ी आसानी से। हमें कुछ नहीं करना, ठीक है दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये मेरा कीबोर्ड है और आज मैं इसको रिपेयर करने वाला हूँ क्योंकि इसके अंदर ये समस्या हो रही है। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों, कीबोर्ड रिपेयर करने के लिए बस हमें एक पेज कस ही चाहिए। ठीक है दोस्तों, अब देखिए दोस्तों, ये देखिए इसके अंदर मिट्टी जम गई दोस्तों, डस्ट जम गई इसके अंदर, इसके बटनों के इस पेज के अंदर। इसलिए दोस्तों ये प्रॉब्लम आ रही है। तो दोस्तों, इसके सही करने के लिए दोस्तों, अब ये जो नेट देख रहे हैं दोस्तों, हम इन सभी नेट को ओपन करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैं एक एक करके इन सभी जो ये 10 नट या 10 12 जो भी नेट दिख रहे हैं दोस्तों, उसको मैं ओपन कर लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, दोस्तों, मैंने सभी नट्स को ओपन कर लिया। ठीक है दोस्तों, ओपन करने के बाद दोस्तों मैं ओपन इसे कर लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों, जो ये आ रहा है इसको सावधानी से हटाना क्योंकि यही है हमारा मेन पार्ट। ठीक है दोस्तों, इसको सावधानी से हटाना दोस्तों। ठीक है, और ये दोस्तों जो ये रबड़ है दोस्तों, इन ये भी निकल गई है, कोई बात नहीं, हमें इसको पूरा साफ करना है। वैसे भी आप चाहे तो दोस्तों रबड़ इसके अंदर रख सकते हैं, लेकिन दोस्तों मैंने इसको निकाल दी। ठीक है दोस्तों, तो पहले दोस्तों देखिए दोस्तों, इसके अंदर जो मिट्टी जमी पहले वो मैं कपड़े लेकर साफ कर लेनी है। ठीक है, ठीक है दोस्तों, उसके बाद में दोस्तों ये जो आप ये प्लास्टिक के देख रहे हैं दोस्तों, इसके अंदर इनको भी दोस्तों, जो जो जिसके अंदर मिट्टी जमी दोस्तों, उस पर भी एक बार कपड़ा जरूर फेर ले। ठीक है, जिसके अंदर जमी उस पर फेरे, जरूरी नहीं सब पे फेरे। ठीक है दोस्तों, पहले दोस्तों इसके अंदर देखिए, आप मिट्टी दिख रही है आपको, इन देखिए दोस्तों, ढंग से देखिए, ये मिट्टी देखिए दोस्तों, ये पूरा मिट्टी जमी हुई दोस्त, देखिए डस्ट, ये पूरा पे देखिए दोस्तों। इसीलिए दोस्तों हमारा कीबोर्ड सही नहीं चल रहा है। तो दोस्तों इस मिट्टी को पूरी तरह हमें साफ करना पड़ेगा कपड़ा लेके, वरना जब तक हम इसे साफ नहीं करेंगे दोस्तों ये चलेगा नहीं। ठीक है दोस्तों, पहले दोस्तों हम इसको साफ कर लेते हैं क्योंकि इसके अंदर भी मिट्टी जमी हुई है। ठीक है, पहले दोस्तों ये है दोस्तों मेन चीज़। तो देखिए दोस्तों, हमें कपड़ा लेना है बारीक से और बिल्कुल दोस्तों धीरे धीरे घुमाना है। ठीक है, ऐसा नहीं हो कि आप जोर से घुमाएं और इसे खराब कर दें। बिल्कुल धीरे धीरे दोस्तों, ये जो सब मिट्टी दिखे ना दोस्तों, इस सब मिट्टी को हमें साफ करना है। ठीक है दोस्तों, जब तक मैं इस मिट्टी को साफ कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों, कितनी मिट्टी जमी हुई, देखिए देखिए, ये कपड़ा पूरा गंदा हो गया। दोस्तों, हमने इसको सप्पा साफ कर लिया दोस्तों, और अभी एक एक करके इनको हम वापस एक एक करके दोस्तों इस हम पूरे कीबोर्ड में मैं इसको सेट कर देता हूँ। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, इसको भी मैंने साफ किया है कपड़े से। देखिए दोस्तों, मैंने इस पूरे को सेट कर लिया। ठीक है दोस्तों, एक मिसिंग हो गया मेरा, कोई बात नहीं, आप इसे सावधानी से रखना। ठीक है दोस्तों, दोस्तों ऐसा हम करने के बाद दोस्तों, जो आपका ये कीबोर्ड की प्लास्टिक है ना दोस्तों, वो हमें इस पे ऐसे सेट कर लेनी है। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों, बिल्कुल सही सेट करें। ठीक है, जैसे आपने खोला वैसे ही इसकी सेटिंग करें। ठीक है दोस्तों, ये इसके अंदर में जो ये देख रहे हैं दोस्तों, ये इसका केबल, उसको ढंग से इसके अंदर रखे। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों, पहले इसको रख ले। ठीक है, ऐसे इन खांचे के अंदर दोस्तों इसको फिट कर ले और फिट कर ले। ठीक है दोस्तों, वेल दोस्त दोस्तों, इसको फिट करते समय इसको दोस्तों नीचे रखे। ठीक है, उसके बाद में इसको देखिए दोस्तों, ये दोनों ऐसा रखने के बाद दोस्तों इसको ऐसे फिट कर ले। ठीक है दोस्तों, अगर ऐसा नहीं करने में दोस्तों आपको कनेक्शन नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, फिर अब हम दोस्तों इसके ढक्कन चढ़ देंगे। दोस्तों, अभी मैं उसकी फिटिंग कर रहा हूँ। ठीक है, फिर हम कंप्यूटर चला के देखते हैं। दोस्तों, मैंने कंप्यूटर को कीबोर्ड को दोस्तों पैक कर लिया है और दोस्तों
वेल दोस्तों, मैंने कंप्यूटर चालू कर लिया हूँ दोस्तों, और अभी हम नोटपैड ओपन करके इसके बटन को चेक कर लेते, ठीक है दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैं नोटपैड ओपन कर लिया। देखिए दोस्तों, पहले मैं एस दबा के देख लेता हूँ। प्रेस एस, एंड फाइनली दोस्तों एस ही टाइप हुआ। चलिए हम एक्स दबा के देख लेते हैं। एक्स, एक्स ही हुआ है। अब शिफ्ट के साथ दोस्तों एस दबा के देखते हैं। ओके, वर्किंग गुड। एंड वेल दोस्तों, ये अच्छी तरह काम कर रहा है। देखिए दोस्तों, इसकी जो ये बटन है ये भी अच्छी तरह काम कर रहे हैं। एंड एंटर बटन दबा के देखते हैं हम दोस्तों। एंटर। वेल दोस्तों, ये कीबोर्ड पूरी तरह ठीक हो चुका है दोस्तों। इस प्रकार आप भी अपने कीबोर्ड को सही कर सकते हैं दोस्तों। अगर मैं आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।